हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। तो आज हम लोग जा रहे हैं पासीघाट। ये बच्चा के लिए अभी हम दोनों पेट्रोल पंप में हैं। भाई यहाँ पे पेट्रोल भरा दे रहे हैं। ये इसका स्किन यहाँ पे कुछ निकल रहा है। तो हम दोनों ओके गाइस, तो हम दोनों अभी पेट्रोल पंप से निकल चुके हैं। मीरम भी पार कर चुका है, मिगलुंग भी। हम दोनों कहाँ पे आए? ये मिगलुंग ब्रिज है हम लोग का। सुंदर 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 खंजर है, वो खंजर सुंदर है भाई, बहुत सुंदर है। पगला नदी वो रहा। ओके गाइस, तो अभी हम दोनों यहाँ से जाएगा। हम लोग का थोड़ा रास्ता थोड़ा खराब है यहाँ पे। गुगु हम दोनों हाईवे से जाएगा, इसलिए यहाँ से जा रहे हैं। ये गोबो रास्ता है। ओके गाइस, सीधा हाईवे पे मिलते हैं। गुगु बोलो। मिलते हैं हाईवे पे गाइस सीधा। तो गाइस, हम दोनों अभी हाईवे पहुंच गया। पासीघाट जाने के लिए हम दोनों को लेफ्ट लेना पड़ेगा। पासीघाट का पुराना चेक पोस्ट। कोई भी नहीं है यहाँ पे। बनने भैया, भैया कोई भी नहीं है, जाएगा वापस।
फाइनली गाइस वी आर इन ग्रीन वैली स्कूल। ज़्यादा नहीं है, हमें कुछ सामान लेना है। हम लोग एंटर कर रहे हैं अंदर में। हम दोनों सामान को दे दिया बेटी लोग को। यहाँ पे मेरा मेम गुगू और हम दोनों एक रेस्टोरेंट में है, पता नहीं रेस्टोरेंट का नाम भी क्या है, बस आप लोग यहाँ में देख सकते हैं कुछ ऐसे रेस्टोरेंट का लोग। बॉस सो गाइस बेटी है नाम, मोमो तो लिए है लेकिन पानी बोतल भी नहीं लिया है। सो अभी हम दोनों वापस पानी बोतल भी लेने जा रहे हैं वापस, ये सामने वाला दुकान से। ऐसा अपना बहन के साथ घूमो, बहन को प्यार करो। काम भी कर देता है मेरा बहन, 12 बजे रात का 12 बजे खाना बना देता है। सो एक दो वर्ष टाइम घूमने में क्या है अपना बहन के साथ। तुम लोग भी घूमो, अपना बहन को प्यार करो, अमान खिलाओ। देखो हम लोग खिला खिला के मेरा बहन को हम इतना मोटी बना दिया। अभी हम गैस भर के यहाँ उड़ने वाला है। गैस भर के उड़ने वाला है ये। ना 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 ऐसा पट्टा होना चाहिए। क्या तुम बदला सकेगा, देखो इधर में पार्किंग नहीं होगा। हम लोग का ये हम लोग का लोकल गोवा गाइस, ये है लोकल गोवा हम लोग का। ये पानी भरा है क्या हम लोग है? अब गिरा होता होगा वो गोवा। नहीं जाएगा। गुगू हम दोनों के पास एक मोमो, इसके बाद यहाँ पे डोरिटोस लिए, चीज बॉल लिए एंड फेरी फेरी लिए। बस इतना ही हम दोनों का है, क्योंकि हम दोनों सुबह भी रुक से नहीं आता है। और कंट्री में इसका नाम वो है टाकीस। तो गाइस मोमो का टेस्ट तो बहुत बढ़िया है। ओके गाइस, हम दोनों अभी वापस जा रहे हैं घर एंड अभी रास्ता में भी वापस ब्लॉग नहीं बना सके क्योंकि मेरा पास बैटरी भी नहीं है फ़ोन में। हम सुबह चार्जिंग भी नहीं किया था अभी, लेकिन पासीघाट का रेंज में जा लेगा वापस एंड वहाँ से कुछ सामान लेना है दीदी के लिए। साथ में सेंट थॉमस स्कूल का सामने में एक दुकान है, सिरम दुकान, वहाँ से भी कुछ लेना है वापस। ओके गाइस, लव यू ऑल, थैंक यू फॉर 434 सब्सक्राइबर। जल्दी से जल्दी 500 सब्सक्राइबर हो सकती है। लव यू ऑल, बाय बाय।